एक समय की बात है। एक गांव में बुलबुल नाम की एक चिड़िया रहती थी। बुलबुल के दो बच्चे थे। बुलबुल एक किसानों के गांव में रहती थी। वह सभी किसानों से मिली मिली थी। गांव के सभी किसान बुलबुल चिड़िया के नाम से जानते थे, क्योंकि बुलबुल चिड़िया बहुत ही अच्छी और समझदार चिड़िया थी। वह एक पक्षी होने के नाते हर जीव जंतु और मनुष्यों का दुख दर्द और तकलीफ को समझती थी। बुलबुल किसी भी घर से एक अनकहा दाना नहीं लाती थी। बुलबुल बहुत ही अच्छी चिड़िया थी। बुलबुल की एक बहन थी चिड़िया, जिसकी एक बेटी भी थी। बुलबुल एक दिन उसे देखने पर बुलबुल अनाथ और असहाय हो जाती है। एक दिन वह अपनी बहन से अपनी मुसीबतों के बारे में चर्चा करने गई और उनसे कुछ मदद मांगने की विनती की। बुलबुल चिड़िया के बहन बुलबुल चिड़िया को बहुत प्यार कहने लगती है कि तुम तो गरीब हो और गरीब न तो तेरी कोई बहन है और न ही कोई रिश्तेदार। तुम यहाँ से चली जाओ। ऐसा बुलबुल की बहन कहती है और बुलबुल को वहाँ से विदा देती है। बुलबुल का बस एक ही सवाल था, वही उसकी बहन। लेकिन उसकी बहन ने तो धिक्कार देते हुए बुलबुल वहाँ से वापस आ जाती है और नदी के किनारे बैठकर रोने लगती है। तभी वहाँ बुलबुल की सहेली एक चुड़ैल आ जाती है और इसके पीछे पीछे एक राजा। राजा उन बुलबुल चिड़िया की बातों को बात करते हुए सोचता था। राजा बुलबुल चिड़िया को बहुत भारी नाम सुना था, क्योंकि राजा का एक बेटा था जिसे बुलबुल चिड़िया ने पानी में डूबते डूबते बचाया था। राजा के बेटे जब भी शिकारी करने के लिए आता है, फिर फिर तो वो नदी में गिर जाता है। बुलबुल चिड़िया उसको बचाती है। फिर राजा ये सारी बातें सुन जान जाता है, लेकिन चिड़ैल ने कुछ भी खबर नहीं रखने देती है। फिर जिसे बचाने में राजा को विदा किया, राजा उसे कुछ उपहार देना चाहते हैं, इसीलिए सारी बातें को गुप्त रखते हैं। और फिर धीरे धीरे राजा सोचते सोचते उस गांव से गुजरने लगता है। वहाँ सोचने लगता है कि बुलबुल चिड़िया ने मेरे बच्चे को मेरा जीवन दान दिया है। मेरा फर्ज बनता है कि मैं बुलबुल चिड़िया को मदद करूँ। एक राजा होने के नाते मैं हर पशु पक्षी, हर जीव जंतु और हर इंसानों का मदद करूँ। ऐसा कहते कहते राजा वहाँ से गुजरता है। तभी अचानक उसे बुलबुल चिड़िया के घर से गुजरना पड़ा और बुलबुल चिड़िया वहाँ आके अपने बच्चों के साथ बातें कर रही थी। तभी राजा कहने लगा, क्या तुम बुलबुल चिड़िया हो? बुलबुल चिड़िया ने कहा, हाँ, नहीं, बुलबुल चिड़िया हूँ। तभी राजा ने कहा, मैं थोड़े से राजा राजा हूँ। बुलबुल चिड़िया ने कहा, हमारे राजा से आप कौन नहीं जानता? आपके बहुत सारे बच्चे हैं। राजा ने बुलबुल चिड़िया को देखा
से अपने प्यार से बात